roadmap for planning, and we will be talking about the main points, how we can plan for the goals, how we can observe our children, how we can break the goals into smaller goals, and we can plan for the week, we can plan for the month, and how we should keep ourselves organized enough to keep the plan moving. So I am going to present the screen. We as parents have superpowers. Superpowers means we have some powers which are not there with somebody else, because we are 24/7 available for our children. We are the love we have, the bond we share with the children, nobody else can share. So these few are our superpowers. We'll talk about them briefly. And yes, these are the powers we have. We are the backbones. Actually, we are the backbones for our children's life. Like our parents are the backbones. What we are today, we do today, wherever we have reached today, it is because all the efforts which were put by our parents. And so, same thing applies to our children. Whatever they will become, whatever they can achieve, whatever we can believe in them, that is the biggest support we can provide them. So we are the biggest power, backbone of our children's support system. We love our children unconditionally. We have our own set of expectations which somebody else won't be having with our children. And for us, हमारे लिए हमारे बच्चे ही हमारा सब कुछ है. It does not mean they are special need. ये हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता. They have autism, they have Down syndrome, or any other special need. What matters to us is they are our kids. हमारे लिए हमारे बच्चे पहले हैं और special needs बाद में हैं. So these are the superpowers. These are the wings we have as parents. We love unconditionally. We are 24/7 available. We can as a parent. But how we can understand our children, nobody else can understand. So we are more motivated because जो भी हमारे बच्चे करेंगे या जो भी आगे जाकर होगा वो that is directly going to affect us. So we are more motivated and more goal oriented. We have more patience and consistency, and we are the highest enforcer of our kids. बच्चे तो चॉकलेट चिप्स इन सब के बिना रह सकते हैं, बट पेरेंट्स हर बच्चा चाहता है कि मेरे पेरेंट्स मेरे अराउंड रहें. दे फील सेफ एंड सिक्योर इन द कंपनी ऑफ देयर पेरेंट्स. सो वी आर द हाईएस्ट इन्फोर्सर ऑफ द चाइल्ड, एंड वी शुड बी द हाईएस्ट इन्फोर्सर ऑफ आवर चाइल्ड. एडवांटेजेस ऑफ पेरेंट्स इन्वॉल्वमेंट एट होम. When now we'll talk about how we can help in the learning path, in the learning road of our children. So when as a parent, if we are involved with the child, there are lots of advantages. It strengthens the parent and child bond, which helps reach new goals in a loving environment. It makes the life little easy as your child and you both start understanding each other. And as parents, we are more flexible. We know more about the child's likes and the space of their learning. We as a parent, if we get involved with our children, then we can make significant difference in their life. There are few skills which can only be taught at home. So that can be a biggest advantages for us, like bathing, independent skills, life skills, cooking. These are better taught in the real environment, and we can provide that environment at home. For some parents, there can be financial constraints, there can be travel constraint, and nobody knew about what will happen in March. Like everything is closed, we don't have access to school, we don't have access to therapies. So if we will get, we it is
इट वॉज द नीड ऑफ टाइम दैट वी हैव टू गेट इन्वॉल्व विद द चाइल्ड एट होम. तो अगर हम पहले से ही बच्चे के साथ इन्वॉल्व रहेंगे तो देन इट वॉज वेरी इजी द ट्रांजिशन वॉज वेरी इजी फॉर द किड एंड फॉर अस ऑल्सो. तो जो पेरेंट्स पहले से ही होम इन्वॉल्वमेंट थी जिनके बच्चों के साथ वो पहले से ही घर पर काम कर रहे थे उनके लिए इट वॉज नॉट वॉज दैट बिग चैलेंज. बट फ्यू पेरेंट्स जिन्होंने लर्निंग पाथ में इतना इन्वॉल्वमेंट नहीं रहा कि हम घर पर भी काम कर रहे हैं और थेरेपी सेंटर्स में भी काम कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा चैलेंजिंग रहा होगा. तो दैट इज द बिगेस्ट एडवांटेजेस ऑफ पेरेंट्स की दे कैन बी अवेलेबल एनी टाइम लाइक इन दिस क्रूशियल टाइम वी आर अवेलेबल फॉर आर चिल्ड्रन 24/7 एंड इफ वी आर एम्पावर्ड देन वी दिस कोरोना और एनी थिंग कैन नॉट स्टॉप माई चाइल्ड एंड मी. तो ये हमारी एडवांटेज है बींग इन्वॉल्व विद द चाइल्ड एट होम. एंड वेन पेरेंट्स इन्वॉल्व विद द चाइल्ड जब हम पेरेंट्स बच्चे के साथ उसके लर्निंग पाथ में पार्टनर बन जाते हैं तो बच्चे का कॉन्फिडेंस और उसका सेल्फ एस्टीम बहुत हाई हो जाता है. तो दीज आर द एडवांटेजेज ऑफ पेरेंट्स इन्वॉल्वमेंट एट होम. नाउ द अदर थिंग विच वी हैव टू कीप इन माइंड इज दैट जब आप पेरेंट इन्वॉल्वमेंट इज मस्ट आई से दैट आई एक्सेप्ट दैट पेरेंट इन्वॉल्वमेंट इज बेस्ट बट इट हैज टू बी इन सिंक विद द थेरेपिस्ट एंड द स्कूल वेयर द चाइल्ड इज गोइंग बिकॉज टूगेदर वी आर अ टीम. हम एज अ पेरेंट एंड थेरेपिस्ट और टीचर्स वी आर अ टीम. तो इफ वी वर्क टूगेदर अगर हम दोनों मिलकर काम करेंगे तो बच्चा ऊपर जाएगा. अगर एक ही रहेगा एक ही काम करेगा तो इतना बैलेंस नहीं आएगा. तो यू हैव टू जो भी आप प्लानिंग करोगे जो भी आप गोल सेटिंग करोगे दैट शुड बी इन सिंक विद योर चाइल्ड स्कूल एंड द थेरेपिस्ट. तो इससे बच्चे के लिए लेस कंफ्यूजन होगा. इट विल मल्टीप्लाई द लर्निंग बिकॉज बोथ ऑफ अस आर वर्किंग थेरेपिस्ट एंड पेरेंट बोथ आर वर्किंग टूवर्ड द सेम गोल. सो इट विल यील्ड बेटर रिजल्ट. Next is how to draw the roadmap. This is the main points of this recording. So how to draw the roadmap? First is observe your child. You have to observe your child very carefully. We'll talk about that. List down all the areas that has to be worked on, and then set up the goals, long term versus short term goals. Plan for a week, plan for a month, plan for a year. That will depend, vary from parent to parent, child to child. Prepare and collect all the teaching material required. Schedule, start, review, and modify. Observe. So when we talk about observation, this is the first thing. If you are thinking, आप अगर अब सोच रहे हैं कि मैं अपने बच्चे के साथ total goal planning करेंगे, करूंगा या करूंगी, और टोटली गोल प्लानिंग को लेकर हम उस पर काम करेंगे एंड आई विल बी द पार्टनर इन माई चाइल्ड्स लर्निंग पाथ. सो फर्स्ट थिंग वट यू हैव टू डू इज ऑब्जर्व योर चाइल्ड. रेगुलर ऑब्जर्वेशन एंड केयरफुल एनालिसिस ऑफ अ चाइल्ड्स बिहेवियर एंड पर्सनैलिटी ट्रेट्स कैन हेल्प यू बिल्ड अ स्ट्रॉन्गर रिलेशनशिप विद द चाइल्ड एंड कनेक्ट विद देम इन अ मोर मीनिंगफुल वे. जितना आप बच्चे को ऑब्जर्व करोगे जितना उसके साथ टाइम स्पेंड करोगे उतना आप बच्चे को समझोगे उतनी ही आपका जो बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग होगा और मीनिंगफुल होगा. ऑब्जर्विंग द चाइल्ड कैन हेल्प यू टू बेटर अंडरस्टैंड द स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेस ऑफ योर चाइल्ड. व्हेन यू विल ऑब्जर्व योर चाइल्ड देयर विल कम थिंग्स दैट यू डिड नॉट नो. सो देयर विल बी स्ट्रेंथ्स एंड देयर विल बी सम वीकनेस ऑफ योर चाइल्ड. यू विल यू कैन दैट यू कैन कम टू नो बाय ऑब्जर्विंग ओनली. तो जब आप ऑब्जर्व करेंगे तो आपको बहुत सारी बच्चे की स्ट्रेंथ समझ में आएंगी उसकी वीकनेस समझ में आएंगी. तो आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा अपने बच्चे के साथ बॉन्ड बनाना और उसका लर्निंग पार्टनर बनना. योर ऑब्जर्वेशन कैन गाइड यू योर प्लानिंग. जो भी आप ऑब्जर्व करेंगे वट एवर यू विल ऑब्जर्व इट विल गाइड यू इन द प्लानिंग. इट विल हेल्प यू व्हाइल यू विल प्लान फॉर योर चाइल्ड. इट विल हेल्प यू टू मेक एडजस्टमेंट्स इन योर होम एनवायरमेंट to improve a child's behavior and facilitate learning. जब हम observation करते हैं observe करते हैं बच्चों की तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी निकल कर आएगी जो बच्चे को परेशान कर रही हैं but they
they are not related to him, but they are due to the home environment. It might be the environment in the house जहाँ पर आपस में कुछ नेगेटिविटी चल रही है, या फिर कोई ऐसा घर का सामान हो सकता है जिससे वो बच्चा जो परेशान हो रहा हो. तो इट कैन बी एनीथिंग. तो यू विल कम टू नो दीज थिंग्स ओनली आफ्टर द ऑब्जर्वेशन. टू फर्दर डिवेल्प आवर अंडरस्टैंडिंग ऑफ हाउ चिल्ड्रन लर्न लिंकिंग थ्योरी विद प्रैक्टिस. फर्दर अगर हमारे जब हम ऑब्जर्व करेंगे तो हमारी जो बच्चे की अंडरस्टैंडिंग और उसका लर्निंग पाथ को समझने में बहुत ईजी हो जाएगा वो ऑब्जर्वेशन. तो ऑब्जर्वेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो बट इफ यू आर प्लानिंग फॉर द मंथ ऑफ फॉर द नेक्स्ट मंथ, यू स्टार्ट ऑब्जर्विंग फ्रॉम टूडे ओनली. एंड वट एरिया टू ऑब्जर्व, हियर आर दीज एरियाज विच यू नीड टू ऑब्जर्व. प्ले, वॉट वेयर एंड हाउ my child is playing, what are his language communication needs, where I need to intervene, where, what are his social skills, cognitive skills, physically where he needs intervention, sensory needs, emotional behaviors, independent skills. These are few of the areas you need to observe. Now let us say ki we have observed our child and we have made a list of all the observation. So ab humne observe bhi kar liya and we have made a list of all the observation. So setting up goals, next comes setting up goals. First is list down all the observation point, make a list of areas and skills you want to work on. Uske baad aap pehle decide kar lijiye ki aapki priority kya hai. ऑब्जर्वेशन जो आपने की उसमें से कौन सी चीज़ है जो आपके बच्चे को ज़्यादा जरूरी है. एंड वेन यू आर प्लानिंग, यू आर सेटिंग अप द गोल्स, देन थिंक अबाउट द चाइल्ड. योर गोल शुड बी चाइल्ड सेंट्रिक. आप अपने आप को सेंटर में रख के गोल नहीं बनाओगे, आप बच्चे को लेकर गोल बनाओगे. तो वो वाले गोल्स प्रायोरिटी गोल्स होंगे जो मेरे बच्चे को इमीडिएट हेल्प करते हैं उसके बिहेवियर करेक्शन में, उसको कम्फर्ट देने में, उसको काम रखने में. वो वाले गोल हम प्रायोरिटाइज करेंगे. राइट डाउन लॉन्ग टर्म गोल्स. लॉन्ग टर्म गोल्स लिख लीजिए. स्प्लिट द लॉन्ग टर्म गोल्स इनटू शॉर्ट टर्म गोल्स. तो मान लीजिए कि मेरा लैंग्वेज गोल है कि माई चाइल्ड शुड बी एबल टू स्पीक इन सेंटेंसेज बाय नेक्स्ट ईयर. दिस इज अ लॉन्ग टर्म गोल. सो वट शुड आई डू टू मेक हिम स्पीक इन टू सेंटेंसेज. देयर विल बी सम स्टेप्स फॉर दैट. And those steps are my short-term goals. These are my short-term goals. Do the task analysis of the goals and break down into even smaller goals. अब आपने short-term goal लिख लिए, long-term goal लिख लिए. अब उनको आप task analysis करेंगे. जो हमने अभी discuss किया कि आपका एक बड़ा goal है bathing. मेरा एक goal है bathing सिखाने के लिए, independent bathing सिखाने के लिए बहुत सारे steps होंगे. वो सारे स्टेप्स मुझे लिस्ट डाउन करने हैं और उनके भी छोटे छोटे गोल्स बनाने हैं. फिर उसमें से मुझे देखना है कि कौन सा स्टेप मुझे पहले लेना है, कौन सा बाद में सिखाना है. सो वी हैव टू प्रायोरिटाइज एंड राइट एट दोज पॉइंट्स. डोंट टेक एनी गोल्स, मैनी गोल्स एट वन टाइम. बहुत सारे गोल्स इकट्ठे नहीं लेने हैं. एंड यू हैव टू गो विद द चाइल्ड्स पेस. बच्चे के हिसाब से चलना है. दैट आई एम अगेन एंड अगेन सेइंग दैट Make the goals child centric. तो बहुत सारे ज्यादा लेंगे तो ओवरवेलम हो जाएगा आपके लिए भी, बच्चे के लिए भी. सो गो स्लो, गो विद द चाइल्ड स्पेस. बी वेरी प्रैक्टिकल वाइल सेटिंग अप द गोल्स. कीप योर चाइल्ड इन टू द सेंटर ऑफ योर गोल्स. वेरी प्रैक्टिकली आप सोचिए कि अपना टाइम देखिए, बच्चे का टाइम देखिए, बच्चे के बिहेवियर्स, बच्चे के स्लीपिंग पैटर्न्स को ध्यान में रखते हुए हमें बच्चे के हिसाब से गोल्स बनाने होंगे. तो ये आपको ऑब्जर्वेशन से समझ में आ जाएगा. जब आप अच्छे से ऑब्जर्व करोगे तो आपको गोल बनाने बहुत इजी हो जाएंगे. तो ऑब्जर्वेशन बहुत इम्पोर्टेंट है गोल्स बनाने के लिए. अब हमने गोल्स बना लिए. तो गोल्स बनाने के बाद नेक्स्ट प्लान कर, नेक्स्ट हमें क्या करना है, प्लान करना है कि हम इन गोल्स को कैसे एग्जीक्यूट करने वाले हैं. गोल्स बना लिए लेकिन कोई प्रॉपर प्लान नहीं है तो वो गोल्स वेस्ट हो जाते हैं, बने बस पेपर पर ही रह जाएंगे और हम नेक्स्ट ईयर फिर से वही वाले गोल्स निकाल कर फिर से बैठ जाएंगे कि अभी इन पर काम करना है. तो जैसे ही आपने गोल्स बनाया आपको प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है कि आप इस गोल्स को अचीव कैसे करने वाले हो. प्लानिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इफ़ वी
do not plan, it is very difficult to achieve our goals. अगर obviously अगर हम हमने कुछ सोचा है कि मुझे जैसे मुझे इंजीनियरिंग करनी थी तो मुझे प्लानिंग करनी पड़ी ना कि मुझे इसमें तैयारी करनी पड़ेगी, फिजिक्स और फिजिक्स मैथ्स में बहुत ज़्यादा तरीके से पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो प्रॉपर प्लानिंग से ही फिर एंट्रेंस टेस्ट क्लियर होता है, फिर हम एडमिशन पाते हैं. सेम विद एवरी अदर गोल. तो प्लानिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इफ आई एम थिंकिंग कि मेरा बच्चा बेदिंग प्रॉपरली इंडिपेंडेंटली बेदिंग करना सीख जाए, नहाना सीख जाए प्रॉपरली, तो बिना प्लानिंग के तो नहीं होगा ना. मुझे पहले सोचना पड़ेगा कि पहले मैं इसको पानी भरना सिखाते हैं बाल्टी में, उसके बाद मैं इसको मग से पानी डालना सिखाऊं, कौन से बॉडी पार्ट पे पानी पहले डालना है, फिर साबुन लगाना, शैम्पू लगाना, ये सारे प्रॉपर प्लानिंग से ही मेरे को उसको सिखाने पड़ेंगे. तो प्लानिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. इमेजिन किड्स आर रेडी टू वर्क. अगर बच्चा तो बैठ गया बाथरूम में जाकर, मुझे पता ही नहीं है क्या कराना है, तो मेरी पूरा का पूरा गोल जो है वो वेस्ट हो जाएगा. सो वी हैव टू प्रॉपरली प्लान एंड डू प्रेपरेशंस बिफोर द एग्जीक्यूशन ऑफ प्लान. वी कैन प्लान फॉर अ मंथ, वी कैन प्लान फॉर अ वीक, वी कैन प्लान फॉर अ क्वार्टर. इट विल डिपेंड ऑन यू एंड योर चाइल्ड. प्लानिंग फॉर नेक्स्ट मंथ, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. व्हेनेवर वी आर प्लानिंग, वी शुड प्लान फॉर द नेक्स्ट मंथ बिफोर टू सेव चाइल्ड्स टाइम. तो अगर हम सोच रहे हैं कि हम अक्टूबर से प्लानिंग स्टार्ट करने वाले हैं, एग्जीक्यूशन स्टार्ट करने वाले हैं, देन सेप्टेम्बर इज द करेक्ट टाइम फॉर द प्लानिंग एंड ऑब्जर्वेशन एंड प्लानिंग एंड फॉर डूइंग एवरीथिंग वट एवर इज नीडेड टू एग्जीक्यूट द प्लान इन फ्रॉम अक्टूबर. सो इट शुड बी डन बिफोर हैंड. प्लानिंग नीड प्रॉपर एनालिसिस ऑफ योर टाइम, एनर्जी एंड स्पोर्ट. जब भी आप प्लानिंग कर रहे हो तो आप इन चीज़ों का पूरा ध्यान रखोगे, आपका टाइम, आपकी एनर्जी और आपका सपोर्ट सिस्टम, इन चीजों को आपको रेडी रखना है. फॉलोइंग आर थिंग्स दैट नीड टू बी प्लान्ड बिफोर वी स्टार्ट. तो बहुत सारी चीजें आती हैं प्लानिंग में. व्हेन एंड वेयर दिस वी विल बी डूइंग द प्लान. अगर बेदिंग वाला प्लान है तो हम बाथरूम में करेंगे. अगर हम कोई कुकिंग की स्किल सिखाने वाले हैं तो वो हम किचन में सिखाने वाले हैं. अगर हम कोई एकेडमिक सिखाने वाले हैं तो वो हम अपने टेबल पर सिखाएंगे, बैठकर सिखाएंगे, टेबल टॉप होगा, तो वो हमें सोच कर रखना है. व्हेन एंड वेयर विल बी डूइंग द प्लान, कब करेंगे. अब मुझे कोई कुकिंग की स्किल सिखानी है तो मैं लंच में सिखाऊं या डिनर में सिखाऊं या फिर मैं ब्रेकफास्ट टाइम में सिखाऊं, वो भी आपको प्लान करना है. व्हाट आर द थिंग्स व्हिच विल बी नीडेड टू एग्जीक्यूट द प्लान. मुझे ये प्लान एग्जीक्यूट करने के लिए कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी. अगर आपको किचन का कुछ है तो वो आपको सब कुछ डिश डाउन करके रखना होगा कि मुझे मैगी बनाना सिखाना है तो मेरे पास मैगी होनी चाहिए, मेरे पास मुझे किस दिन सिखानी है इसको मैगी बनानी. रोज़ तो हम मैगी नहीं खिला सकते, तो हमें एक पर्टिकुलर डे हमने डिसाइड कर लिया हमें इस दिन इसको सिखानी है. फिर उसके लिए मुझे क्या क्या चाहिए होगा, उसको कोई ऐसी कोई प्री रिक्वेस्ट की स्किल है जो उसके पहले मुझे उसको सिखानी पड़ेगी, लाइक मेजरिंग है, मेजरिंग का कॉन्सेप्ट मुझे उसे शायद पहले सिखाना पड़ेगा, गैस चलानी सिखानी है, तो वो सारे पॉइंट्स हम नोट कर लेंगे. व्हाट डू आई नीड टू लर्न एनी स्किल और गेट माई सेल्फ एजुकेटेड टू रन द प्लान. अब ऐसा हो सकता है कि आपके एकेडमिक स्किल है या कोई ऐसी स्किल है, फंक्शनल स्किल्स है जो हमें ही नहीं पता कैसे कराते हैं, तो उस केस में आप अपने थेरेपिस्ट की हेल्प ले सकते हो, अपने स्कूल की हेल्प ले सकते हो, और यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम द फेलो पेरेंट्स फ्रॉम वेरियस ग्रुप्स एंड यू कैन गेट योर सेल्फ रेडी टू एग्जीक्यूट द प्लान. मुझे ही नहीं आएगा तो मैं फिर बच्चे को नहीं सिखा पाऊंगी, तो इसलिए पहले मुझे सीखना जरूरी है अपने बच्चे को सिखाने से पहले. डू आई नीड एनी एक्सटर्नल हेल्प टू एग्जीक्यूट द प्लान. जब मैं किसी के, हो सकता है दो बच्चे हो, छोटा बच्चा हो, तो मुझे अपने एक बच्चे के साथ काम करना है, तो मेरे को हो सकता है किसी की हेल्प हो दूसरे बच्चे को संभालने के लिए, और मे बी हाउस होल्ड में कोई हेल्प की ज़रूरत हो, और मे बी सम इमोशनल सपोर्ट इज नीडेड टू एग्जीक्यूट द प्लान. मुझे फील लग रहा है कि मैं नहीं कर पाऊंगी, तो मे बी सम सपोर्ट इज नीडेड फॉर मी. तो वो एक्सटर्नल हेल्प के लिए आप मांगिए, आप बोलिए अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स को, अपने फेलो पेरेंट्स को, और वो हेल्प लीजिए टू एग्जीक्यूट द प्लान. और अपने बच्चे को भी बताना शुरू कीजिए. इफ यू आर स्टार्टिंग
from October, then from September you can talk about it. From agle mahine se we are going to sit together and it is going to be fun. And you can also calendar mein mark kar sakte hain ki is din se hum shuru karenge, aur aap you can start telling the child, aur thoda thoda time uske sath abhi se spend karna time karenge, then the bond will be created till the real execution comes into picture. Examples of planning. These are a few old examples. When my child was like 6 to 7 years old, so I will show you the current plan. This is the current plan. This is a month plan. So what areas I have taken: language and communication, then behavior, ADL skills, independent skills, sensory, academics. And according to my child, this is his plan. And here I have one more child's plan, and I will show you Purab's plan. This is another child, Purab, and this is his plan. So every child will have their own plans, their own goals. So this is the way. So here they have taken gross motor, fine motor, communication, awaaz, language, social play skills, new rules, independent work time, ADL, computer, self awareness, and every child will have their own goals. Every child will have their own plans. So you can, and this all has happened after the observation. Observation is very important. After observing, what are the points which came to my mind? Why, like, continue with WH, continue, emotions and feelings are some things I need to teach to my child. Verbal language, need more natural speech, or talking time, written language, what are the roles and behavior wise, what are my observation and what the changes I want in his behavior. So I plan accordingly. So for that I may need a social story for the behavior, and for academics I may need few worksheets, I may need a book, I may need videos to support that academic plan. So these are few things which I will be needing to execute the plan, and these are few examples of planning. And then ab humne planning bhi kar li, observe kara, sabse pehle observe kiya, observation points likhe, fir long term goals likhe, fir short term goals likhe. शॉर्ट टर्म गोल्स के बाद उनको छोटे छोटे टास्क में डिवाइड कर दिया. नाउ आफ्टर डिवाइडिंग द टास्क इनटू स्मॉलर गोल्स, वी आर रेडी विद आवर प्लान. एंड व्हाट वन मोर थिंग व्हिच वी नीड टू डू, व्हाट एवर यू हैव प्लान, आपने प्लान लिख लिया कि हम ये वाली स्किल्स पर काम करेंगे, व्हाट यू ऑल हैव टू डू इज कलेक्ट ऑल द मटीरियल बिफोर हैंड. That makes execution very fast and effective. अगर हम आज मैंने प्लान किया है कि मुझे एडिशन सिखाना है और उसी दिन मैं वर्कशीट मेरे पास नहीं है, तो इट गेट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट. बट इफ आई एम रेडी विद ऑल द वर्कशीट, इफ आई एम रेडी विद ऑल द मटेरियल विच इज नीडेड फॉर दैट पर्टिकुलर स्किल, इट मेक्स द प्लानिंग स्मूथ. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट, वी कलेक्ट द रिसोर्सेज बिफोर हैंड. Here are few sites where you can get, or you can most of the things will be available at home for your learning. There are some customized structured activity you can make by your own, you can buy. There are adapted books, many mothers are doing that. You get a lot of help from the support groups. There are apps on the iPad and computer which you can use. There are websites, autism related and autism groups, which you can refer to for collecting the resources. Pinterest is a good resource for the worksheets, for the worksheets and getting idea. Now ab humne plan bana liya, goals bana liye, humne sab likh liya ki acha ab hum karne wale hain. Now the next important thing is schedule. आफ्टर प्लान कम्स द शेड्यूल. अब हमें पता है कि हमें हमारे इस महीने में क्या अचीव करना है, हमने उसके सारे वर्कशीट्स भी ली, बुक्स भी रेडी कर ली. अब हमें एक टाइम टेबल बनाना है कि हम इस टाइम पर क्या करने वाले हैं. एक दिस शेड्यूल विल बी टू शेड्यूल्स, वन शेड्यूल फॉर यू एज अ पेरेंट एंड वन शेड्यूल फॉर यू फॉर द चाइल्ड. वी हैव टू टेक केयर ऑफ आवर टाइम ऑल्सो.
तो हमें अपने टाइम का भी ध्यान रखना है और बच्चे को भी एक स्ट्रक्चर रूटीन देना है सो दैट तो उसके लिए इजी हो कि क्या करने वाले हैं, इसके बाद क्या होगा. सो दैट इज अ शेड्यूल वी हैव टू क्रिएट फॉर आवर चाइल्ड एंड वन टाइम टेबल यू हैव टू क्रिएट फॉर योर कि मैं इस टाइम पर यू हैव टू कीप योर सेल्फ ऑल्सो ऑर्गेनाइज्ड. इस टाइम पर मेरा हाउस होल्ड होगा, इस टाइम पर मेरा वर्क टाइम रहेगा, तो इस टाइम पर मेरा वर्क रिलेटेड टाइम है एंड आफ्टर दैट दिस विल बी द टाइम आई विल बी स्पेंडिंग विद माई चाइल्ड. तो वो एक टाइम टेबल आप अपने लिए बना लो और एक बच्चे का शेड्यूल वो एक अलग रहेगा कि वो सुबह से उठकर शाम तक क्या करने वाला है, वो एक प्रिडिक्टेबल रूटीन रहने से बहुत अच्छा रहता है. डोंट मेक इट वेरी रिजिड. जब भी हम शेड्यूल बनाते हैं तो थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी रखें, इट्स ओके. हम बीच बीच में कभी कभी कम काम कर सकते हैं, कभी कभी बीच में छुट्टी भी कर सकते हैं, बट डोंट वी हैव टू बी कंसिस्टेंट विद वर्क. जब प्लानिंग जब हम कर रहे हैं, गोल ओरिएंटेड काम कर रहे हैं, तो हमें गोल्स में कंसिस्टेंट रहना है. देयर कैन बी थोड़ी सी इनकंसिस्टेंसी, लिटिल लिटिल, बट वी कैन नॉट बी कंसिस्टेंट विद द छुट्टीज. तो छुट्टी ज़्यादा नहीं करनी है, ऐसे नहीं कि आज मन नहीं किया आज भी नहीं करते, कल मन नहीं किया तो कल भी नहीं करेंगे. तो इससे क्या होगा कि वो प्लानिंग तो पीछे रह जाएगी और छूट जाएंगे हमारे गोल्स. वी हैव टू बी वेरी कंसिस्टेंट वाइल डूइंग द प्लान. तो आप अगर शेड्यूल से हिसाब से, रूटीन के हिसाब से काम करोगे तो इट विल बी वेरी स्मूथ, तो बहुत आसानी से हो जाएगा. फॉर योर चाइल्ड यू कैन मेक, आपका बच्चा जैसा भी शेड्यूल पे काम करता है, यू कैन मेक वर्टिकल वेलक्रो वाले शेड्यूल, यू कैन मेक रिटन शेड्यूल्स, यू कैन मेक लैमिनेटेड शेड्यूल. दैट विल डिपेंड फ्रॉम चाइल्ड टू चाइल्ड, इट वेरी फ्रॉम चाइल्ड टू चाइल्ड. सो यू कैन यूज दिस टाइप्स ऑफ शेड्यूल्स, यू कैन यूज दिस टाइप्स ऑफ शेड्यूल्स. एंड व्हेनेवर वी आर टीचिंग अ कॉन्सेप्ट, देन वन मोर थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड कि जब भी हम कोई चीज़ सिखा रहे हैं तो आपने कोई गोल लिया है तो उसको जो प्लानिंग करोगे तो उस गोल की जो लर्निंग होगी इट शुड बी मल्टी सेंसरी लर्निंग. तो अब इफ आई एम थिंकिंग अबाउट एडिशन, मान लीजिए एडिशन में सिखाने वाली हूँ तो मुझे सारे सेंसेस पर काम करके वो एडिशन सिखानी चाहिए. तो विजुअल भी दे सकते हैं, टेक्टाइल भी दे सकते हैं, काइनेटिक काइनेस्थेटिक भी दे सकते हैं. तो वी हैव टू use the multi-sensory learning approach. तो हम addition सिखा रहे हैं तो हमें वर्कशीट पर नहीं सिखानी है केवल 2+2=4, वो नहीं सिखाना है कि केवल वर्कशीट पर ही सिखाई. हम ऑब्जेक्ट्स के साथ भी करेंगे, हम रियल थिंग्स के साथ भी एडिशन करेंगे, हम मेंटल मैथ भी कर सकते हैं. वी कैन यूज फिंगर्स, वी कैन यूज टच, कुछ हार्ड चीज़ें दी, कुछ सॉफ्ट चीज़ें दी, उससे कराया, विजुअल से कराया. तो वी हैव टू मेक इट वेरी वेरी मल्टीसेंसरी अप्रोच. So these are few things which we have to keep in mind. There would be challenges. Yes, everything, every planning, कुछ भी हम काम करते हैं उसमें challenges तो आते ही हैं. So there would be challenges. बच्चे बड़े हो रहे हैं, they are growing up, their sensory needs keep on changing. हमारी mental और physical state can be a challenge. External factors can be a challenge. Lack of support system can be a challenge. So what we have to do for overcoming the challenge, हमें इमोशनली बहुत स्ट्रॉन्ग बनना पड़ेगा, इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनना पड़ेगा. उसके लिए हम डिफरेंट तरीके हैं इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनने के लिए. कुछ लोग वेंट आउट करते हैं, कुछ लोग स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाते हैं, दैट डिपेंड्स ऑन यू, बट यू हैव टू बी इमोशनली स्ट्रॉन्ग. इफ यू आर थिंकिंग कि मुझे गोल ओरिएंटेड उस पर काम करना है, नेगेटिविटी शुड बी अवॉइडेड, वी शुड अवॉइड द नेगेटिविटी. वी कैन नॉट टोटली रन अवे फ्रॉम द नेगेटिविटी, but when we are negative then it affects our kids also. So you can, negativity should be avoided. We have to be patient. Patience plays a very very important role when we are doing goal oriented things. क्योंकि हमारे बच्चों के साथ कुछ कुछ चीज़ें आपको 100 times भी करनी पड़ती, maybe more than 100 times. So you have to be very patient. You have to keep on working. Maybe you can change the approach, but you have to keep on working on the goal. कंसिस्टेंसी दैट आई हैव बीन टॉकिंग, कि ऐसा नहीं है कि दो दिन किया फिर तीसरे दिन छोड़ दिया फिर चौथे दिन फिर सुस्ती आ गई, लेजीनेस आ गई, देन वी आर नॉट डूइंग इट. इफ वी आर थिंकिंग टू वर्क टू बी अ लर्निंग पार्टनर ऑफ आर चाइल्ड देन वी हैव टू बी वेरी कंसिस्टेंट. एटलीस्ट 4-5 डेज अ वीक इज अ मस्ट. वन, वेन वी आर टॉकिंग अबाउट बॉन्डिंग विद द चाइल्ड,
talking about making a strong bond, understanding them. So fun is the ingredient for that. So whatever you do, do it with fun. Whatever you do, then don't let it be a burden for your child or yourself. It should be done in a fun way. Your kid is a kid first, so don't be very strict. Don't be very strict to yourself. Don't be very strict to your child. Give yourself and your child a break. That is a must. आपका मी टाइम का हमेशा ध्यान रखेंगे और हम उस पर भी काम करेंगे. तो दीज आर द फ्यू ऑफ द चैलेंज. इन केस यू डोंट फाइंड एनीबडी, आपको इफ देयर इज एनीथिंग यू आर गोइंग इनसाइड योर माइंड एंड वेंट इट आउट. अगर आपको बच्चे के लिए भी कोई दोस्त नहीं मिल रहा है तो आप अपने बच्चे के दोस्त बनिए. आप उसके साथ खेलिए, आप उसके साथ झूला झूलिए, आप उसके साथ क्रिकेट खेलिए. तो वो सब आप दिमाग में से निकाल दीजिए कि अकेले मैं कैसे करूं. तो वी हैव टू बी डिटरमाइंड इफ नेसेसरी. इफ वी थिंक कि मेरे को नहीं आता है, आई डोंट अंडरस्टैंड, हाउ विल आई टीच दिस स्किल, टेक प्रोफेशनल हेल्प. यू कैन टॉक टू योर थेरेपिस्ट, यू कैन टॉक टू योर स्कूल, टेक प्रोफेशनल हेल्प. बिल्ड अ सपोर्ट सिस्टम विद योर फैमिली, विद योर डोमेस्टिक हेल्प, विद योर फ्रेंड्स फैमिली. एक अच्छा सपोर्ट सिस्टम बनाइए ताकि आप अपने फ्री माइंड से बच्चे के साथ काम कर सकें. शेयर विद योर फैमिली, शेयर विद योर फ्रेंड्स, शेयर विद हूएवर यू थिंक वैल्यूज यू, उनके साथ शेयर कीजिए. इमीडिएट सपोर्ट के लिए हेजिटेट मत कीजिए किसी से बोलना कि मुझे आपकी ज़रूरत है या हमें सपोर्ट मांगने में कोई भी बुराई नहीं है. यू कैन ऑलवेज आस्क फॉर हेल्प. अबाउ ऑल यू नीड टू बी वेरी हेल्दी एंड मोटिवेटेड. आपको फिजिकली और मेंटली जब आप स्ट्रांग होंगे, हेल्दी होंगे, तभी आप अपने बच्चे को भी सपोर्ट कर पाओगे, तभी बच्चा भी फिजिकली और मेंटली हेल्दी रहेगा. तो पहले हमारा हेल्दी और फिजिकली और मेंटली हेल्दी होना बहुत जरूरी है, एंड देन वी कैन टेक केयर ऑफ द चाइल्ड. सो कीप दीज थिंग्स इनटू योर माइंड, डोंट इग्नोर दीज थिंग्स. Take some time, think about it, don't ignore. And the last thing which is very important, you believe in yourself and your child. If you will believe in your child and yourself, then nobody can stop you. Sky is the limit. Today I may not have found victory, but I don't feel defeated yet. So aaj se shuruaat karenge to victory kabhi na kabhi mil hi jayegi. And if we keep on working, if we keep on doing hard work, if we keep on believing ourselves and our kids, then we will surely come to some point where we'll feel like the victory. So that's it about the planning. Hope everybody will think about this and will plan for their child, will become a learning partner in their kids' journey. Thank you very much.